सब्सक्राइब करें मेडिकल गुरुजी चैनल को और साथ ही दबाए बेल आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। स्वागत है दोस्तों आपका मेडिकल गुरुजी के एक फ्रेश एपिसोड में। मेरा नाम है नीरव एंड ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वेंटिलेटर की कॉस्ट इतनी ज्यादा क्यों होती है, आईसीयू में वेंटिलेटर चार्जेस क्यों इतने ज्यादा होते हैं। तो जानने के लिए आगे देखते रहिए इस वीडियो को। दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि हॉस्पिटल के अंदर वेंटिलेशन का कॉस्ट बहुत ज्यादा होता है। अगर कोई पेशेंट वेंटिलेटर पे होता है तो बहुत ज्यादा कॉस्ट होता है। तो ऐसा क्यों? दोस्तों उसके पीछे बहुत सारे रीजंस है और वही रीजंस मैं आपको ये वीडियो में समझाने वाला हूं, तो ये वीडियो को अंत तक जरूर से देखें। दोस्तों सबसे पहला जो रीजन है वो है वेंटिलेटर कॉस्ट। अब वेंटिलेटर की जो कॉस्ट होती है वो बहुत बहुत ज्यादा होती है। अगर मैं नॉर्मल वेंटिलेटर की बात भी करूं तो मिनिमम 4 to 5 लाख में एक वेंटिलेटर आता है अगर मैं लो एंड लेता हूं तो यहाँ पे पहला जो पैरामीटर है वो वेंटिलेटर का कॉस्ट है जो बहुत ज्यादा होता है। उसकी वजह से उसकी जो पर पेशेंट कॉस्ट होती है वो बहुत ज्यादा होती है। उसके अलावा दोस्तों वेंटिलेटर में काफी सारे कंज्यूमेबल्स यूज होते हैं, जैसे कि पेशेंट सर्किट है, फिल्टर है, तो उसकी भी कॉस्ट रहती है। हालांकि अगर आपको सच बताऊं तो वो जो चीजें होती है वो हॉस्पिटल को बहुत कम पैसे में पड़ती है क्योंकि वो बल्क क्वांटिटी में खरीदते हैं, लेकिन पेशेंट को वो चीज एमआरपी में पड़ती है जो बहुत बहुत ज्यादा होती है। तो दोस्तों यहाँ पे कंज्यूमेबल्स भी यूज होता है तो उसका भी चार्ज लगता है, लेकिन वो इतना ज्यादा नहीं होता है, लेकिन वो कॉस्ट पे अफेक्ट तो जरूर से करता है। जो तीसरा पैरामीटर है वो सबसे इंपॉर्टेंट है और उसकी वजह से ही वेंटिलेटर की जो कॉस्ट होती है पर पेशेंट वो बहुत ज्यादा होती है। अब दोस्तों वेंटिलेटर में जो ऑक्सीजन यूज होता है वो 100% ऑक्सीजन होता है। हम जो एटमॉस्फेयर में एयर लेते हैं उसके अंदर हमें मिलता है सिर्फ 21% ऑक्सीजन। रेस्ट ऑफ द अमाउंट जो एयर है उसके अंदर होता है नाइट्रोजन, लेकिन हमें जरूरत होती है सिर्फ ऑक्सीजन की। तो वहां पे 100% प्योर ऑक्सीजन होता है जो बहुत ही कॉस्टली होता है। अगर आप ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर लेने जाओ तो भी वो 30 to 35,000 तक का आता है जो आपको सिर्फ 1 साल तक ऑक्सीजन प्रोवाइड कर सकता है, वो भी 100% तो नहीं। अगर ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर के बारे में ज्यादा जानना चाहते हो तो एक वीडियो डेडिकेटली पब्लिश किया हुआ है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो मेजर कॉस्ट है वो है ऑक्सीजन की। अब अगर हॉस्पिटल छोटी है तो वहां पे मैनिफोल्ड रहेंगे सिलेंडर्स, बड़े बड़े सिलेंडर्स से जो ऑक्सीजन होता है वो वेंटिलेटर तक ट्रांसमिट किया जाता है। अगर हॉस्पिटल बड़ी है तो वहां पे लिक्विड टैंक्स रहते हैं। लेकिन मैं अगर आपको ऑन एन एवरेज प्राइस की बात करूं तो पर केजी हॉस्पिटल 15 to 20 रुपीज पे करते हैं ऑक्सीजन को खरीदने के लिए। यहाँ पे आप सोचिए 15 to 20 रुपीज उसे स्टोर करना है, वो चीज तो अलग ही है, लेकिन वो सिर्फ 1 किलो के लिए 15 से 20 रुपए देते हैं। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा क्या उसका वेट और वो सब कैसे करते हैं। बहुत ही जल्दी आपको समझा देता हूं वो कैसे होता है। एक ट्रक जो लोड होके निकलता है उसका वेट होता है, जब रिफिलिंग करके वापस जाता है उसका वेट होता है, उसका जो डिफरेंस आता है हॉस्पिटल उसके हिसाब से पैसा दे देते हैं। मान लीजिए 300 केजी था जब ट्रक निकला, वापस गया तो 150 केजी, तो 150 केजी का ऑक्सीजन जो है वो हॉस्पिटल में आया, उस हिसाब से वो पैसे देते हैं। दोस्तों ये जो कॉस्ट होती है वो बहुत बहुत ज्यादा होती है और यही मेजर रीजन है पेशेंट को वेंटिलेटर का कॉस्ट ज्यादा लगता है। अब दोस्तों ये एक मेजर रीजन तो है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये बस ये 3 रीजन ही है उसकी वजह से जो कॉस्ट होता है वो बहुत ज्यादा हो जाता है। जैसे मैंने आपको बताया कि ऐसा तो है नहीं कि वेंटिलेटर के पीछे से ही ऑक्सीजन वेंटिलेटर को मिल रहा है। हॉस्पिटल सेटअप है, मान लीजिए आईसीयू है 3rd फ्लोर पे, लेकिन ये जो सेटअप होगा जहां से मेन सेटअप है, जहां पे मेन स्टोरेज है वो कहीं और ही होता है। तो वहां से पाइपलाइन थ्रू सारे गैसेस को ट्रांसमिट किया जाता है और वो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है क्योंकि वहां पे कॉपर पाइप्स होती है, तो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंस होता है वो चीज को सेटअप करने के लिए। तो यहाँ पे ये भी एक मेजर कॉस्ट है कि जहां पे ऑक्सीजन प्लांट है वहां से वेंटिलेटर तक ऑक्सीजन सप्लाई देना वो भी बहुत ही ज्यादा कॉस्टली होता है। तो दोस्तों ये कुछ रीजंस थे जिसकी वजह से वेंटिलेटर का कॉस्ट बहुत ज्यादा होता है। लोगों को लगता है कि यार वेंटिलेटर के इतने ज्यादा पैसे क्यों लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। वेंटिलेटर को मेंटेन करने के लिए भी बहुत ज्यादा एक्सपेंस लगता है, उसके अंदर कंज्यूमेबल्स लगते हैं, ऑक्सीजन के बारे में मैंने आपको बताया। तो ये सारे रीजंस की वजह से ये जो वेंटिलेटर की कॉस्ट है वो बढ़ जाती है।
तो बस ये वीडियो में आपको बताना चाहता था कि इसकी कॉस्ट क्यों ज्यादा है, वो मैंने बता दी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर पसंद आया तो एक लाइक जरूर से कीजिएगा। आप लोग लाइक्स नहीं करते हो, लाइक जरूर से कीजिए। अगर आपको नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कीजिए। अगर पसंद आया तो लाइक तो जरूर से कीजिए। अगर लाइक करते हो तो उससे मेरा हौसला बहुत ही बढ़ता है। दोस्तों ये वीडियो को शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, ताकि ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे, लोग समझे कि वेंटिलेटर की कॉस्ट क्यों ज्यादा होती है, क्या क्या पैरामीटर्स है उसके पीछे। तो शेयर कीजिए वीडियो को सोशल मीडिया में, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, वीचैट पे, इंस्टाग्राम पे, सारे सोशल मीडिया नेटवर्क्स पे जहां पे आपकी कम्युनिटी हो, ताकि ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचे। अगर ऐसे ही वीडियो देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और साथ ही दबाइए बेल आइकन को, ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। ऐसे ही फ्रेश कंटेंट के साथ जल्दी से ही आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।